नमस्कार बंधु मैंने मिठू मो यूट्यूब चैनल मिठू फार्मास तरफ आपको स्वागत करुच्ची। बंधु मैंने आज गोटे सिरप आ विषय जनइबी। सिरपटा हूँ आपंकर मैकबेरी पीडी सिरप। आपणकर पिला कहीं आपको व्यवहार करने देवे जानिबा मैकबेरी पीडी सिरप विषय ता यूजेस बेनिफिट साइड इफेक्ट प्राइस डोज सब जनइबी। वीडियो शेष पर्यटन देखूँ और जानतु मैकबेरी पीडी सिरपटी केते जरूरी आपण पिला जब मो चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन प्रेस करूँ वीडियोटी शेष पर्यंत देखूँ। आसतु बंधु मैंने डेरी नक आलोचना करवा जो सिरपटी मैकबेरी पीडी सिरप विषय आग टे जाना। ये जो मैकबेरी पीडी सिरप आपको मैक्लोड्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा ये प्रस्तुत करापर बोतल आसूँ 60 ml 60 ml को आपंकर एमआरपी रही जाऊँगी 94 टंका। आउ आसन जाना बंधु मैंने कौन कौन एतर रोचे कौन कौन उपादान या आपंकर रही जाऊँगी लिभो सल्बुटामोल 0.5 mg। नंबर 2 रे रहीगला आपंकर आम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg एवं नंबर 3 रे रोचे गुआफेन्सिन आपंकर रही जाऊँगी 50 mg। बंधु मैंने जानिले तीनोटी कंपोजिशन नहीं तैयारी कराई आपंकर मैकबेरी पीडी सिरपटी। बंधु मैंने गोटे प्लस पॉइंट हूँ ये हूँ स्ट्रॉबेरी फ्लेवर रोचे जोटा कि आपण को पिला को खायापी सहज हो कहीं आप लक्ष्य करेंगे टी पिता लगे कि अबाग्या लगे पिला बांति कर दिखती किंतु ये जेहेतु स्ट्रॉबेरी फ्लेवर टे बढ़िया पिला बढ़। आउ जानिले आम जो मैकबेरी पीडी सिरप विषय आसुन जाना यूजेस मुख्य जिनस कौन पे आपको आम व्यवहार करवा आपण पिला कौन पे आपको व्यवहार करने को देवे। ये जो मैकबेरी पीडी सिरपटी हूँ डॉक्टर को एडवाइस द्वारा दि जाए या डॉक्टर एडवाइस देते हैं आपन पिला कौ क्षेत्र में सेटा जाना से मुख्य जिनस। डॉक्टर देखुं आप पिला घड़घड़ हो भलसे कथा कही पारनी माने आजमा टाइप धईसे पेली हो काश घड़घड़ काश हो जोड़ा कफ काश कहती तापर आखिर पानी दौची एक्सेस ठंडा है नाकरू जो सिंगाणी दिए सिंगाणी दौची आउ तंटी बसला बसला हो छातीटा घड़घड़ शुभुची शोचती पिला निश्वास हो जाऊँगी कि जो गोटे पेंकली बाजिला बेला साउंड हुए से क्षेत्र से लगुच मुख्य उपर मोटामोटी उपर जाना कहले भल काश सिरपटी जोटा कि आपण को पिलार जो कफटा क्लीयर करता है कफटा को बॉडी बाहर करने को साहाय्य करता है। आउ बंधु मैंने जानिले यूजेस साइड इफेक्ट कौन हुए ना बेले बेले बांति उठे था पतला झाड़ा हो जाता है पेटटा टे गड़बड़ हो जाता है कि ओठ शुखला शुखला होता है कि पिलाटी मांदाड़ा हो जाता है ये केस देखा जाए जदि ये केस देखा जाऊँगी तुरंत ये बाबद डॉक्टर सहित परामर्श करूँ। डोज बंधु मान डोज वर्षक आपणकर 5 वर्ष पिला 5 ml दिन को 3 थर खाद्य पर खाईपारे खाइल पेट खाईपारे ता सहित 5 वर्ष रू आपणकर 12 वर्ष जाए पिला 5 ml रू 10 ml दिन को 3 थर खाईपारे किंतु जितेबाला औषधि व्यवहार करने को चाहूँगी डॉक्टर परामर्श कर व्यवहार करेंगे ता सहित कोते दिन व्यवहार करेंगे केते डोज खाइबे तार वेट आउ एज अनुसार दि जाए से डॉक्टर परामर्श कर व्यवहार करेंगे। ठीक अच्छे बंधु मैंने जानिले आपको आपंकर छोट पिला केते जरूरी आउ किपर डोज व्यवहार करेंगे केते टंका आसूँ सब जनइली आउ पाइबे किपर जेहेतु आपको मैक्लोड्स कंपनी प्रस्तुत कर औषध दोकान सहज पाइपर। ठीक अच्छे बंधु मैंने आशा कर वीडियोटी भल लगी जब वीडियोटी भल लगी वीडियोटी को लाइक करेंगे चैनल नुआ थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन प्रेस करेंगे सांग साथी मानक शेयर करेंगे। रोचे नमस्कार जय जगन्नाथ।